बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये तक 45 किलो वाट की VFD हमने डेयरी फार्म के ऊपर लगाई है। ये आप चेक कर सकते हैं। ऑन ग्रिड सिस्टम इस वक्त बंद है, वापडा हमारी बंद है। तो ये 45 किलो वाट की VFD लगी हुई है और इसके ऊपर हम फार्म के जितने भी फ़ैन हैं वो इसके ऊपर ऑन किए हुए हैं। मैं भी आपको चेक करवाता हूँ कि इसके ऊपर हमारे फ़ैन सारे के सारे इस वक्त चल रहे हैं। तो ये डेयरी फार्म है, इसमें जितने सामने पंखे आपको चलते नज़र आ रहे हैं ये भी डायरेक्ट विदाउट वापडा चल रहे हैं। ये VFD के ऊपर चल रहे हैं। टोटल जितना लोड है हमारे फार्म का फ़ैन का, ये सारा इसके ऊपर अभी डायरेक्ट सूरज के ऊपर चल रहा है। वापडा हमारी बंद है। तो ऑन ग्रिड सिस्टम के साथ ये हमने VFD भी साथ लगाई है। अगर बिजली बंद हो जाती है या कोई मसला हो जाता है तो हम VFD के थ्रू सारे के सारे पंखे वगैरह ऑन कर सकते हैं।